दोस्तों सिर्फ 5 से 7 दिन ये नुस्खा मेरे बताए हुए तरीके से इस्तेमाल कर लीजिए। इंशाल्लाह आपके सीने में कितना भी पुराना बलगम जमा हो या आपको कितनी भी पुरानी खांसी हो, आपको इसमें आराम मिल जाएगा और आपके फेफड़े भी पहले की तरह मजबूत और हेल्दी हो जाएंगे। इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको लेना है अजवाइन 10 ग्राम, हल्दी 10 ग्राम, पीपल 10 ग्राम, सौंठ 10 ग्राम, काली मिर्च 5 ग्राम और दालचीनी 5 ग्राम। इन तमाम चीज़ों को आप अच्छे तरीके से ग्राइंड करके बारीक पाउडर बना लीजिए। फिर इसे बारीक छन्नी से छान करके इसमें 250 ग्राम असली शहद शामिल कर लीजिए। ये एक पेस्ट या माजून की तरह तैयार हो जाएगा। फिर इस माजून को सुबह नाश्ते के बाद और रात में खाना खाने के बाद एक एक चम्मच गर्म पानी से इस्तेमाल कीजिए।